दोस्तों, जब भी लाल मिर्च पीसते हैं तो बहुत तेजी से खांसी आने लगती है। तो बिना खांसी के आपको लाल मिर्च कैसे पीसना है, ये टिप याद रखिए। जब हम घर में सूखी लाल मिर्च पीसने लगते हैं तो अक्सर खांस खांस कर तंग हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको धक्का ना लगे तो एक टिप आपको बताते हैं कि सबसे पहले आपको मिर्च को धूप में कुछ देर के लिए रख लेना है और फिर इसे मिक्सर में डालें। अब इसमें एक छोटा चम्मच नमक और एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालकर इसे पीस लें। इससे रंग भी गहरा होगा और आपको वो बिल्कुल भी खांसी नहीं आएगी। तो अब मिर्च पीसते वक्त बिल्कुल खांसी ना आए, इसके लिए टिप याद रखिएगा जरूर।